आपण माने देखुछंती द कॉम्पिटिटिव लाइब्रेरी। ओडिशा रे स्प्रेड हेउथिबा बार्ड फ्लू बाबदरे न्यूज सब आपण माने सुनिथिबे निश्चय। 27 अगस्त 2024 रो द इंडियन एक्सप्रेस रो ई न्यूज ओडिशा इश्यूज अलर्ट आफ्टर बार्ड फ्लू डिटेक्टेड हेछि। एठी कोन ना अनएक्सप्लेन्ड कारण सकासे बार्ड्स मानकर डेथ देखिबाकू मिलुछि ओडिशा रे। स्पेसिफिक करी कहिले पुरी जिल्लार दुईटी ब्लॉक रु एवियन इन्फ्लुएंजा बा जोटाकू बार्ड फ्लू कहा जाउछि ताकू डिटेक्ट करा जाइछि। तेणुकरी ये जो दुईटा ब्लॉक कहली पिपिली एवं सत्यवादी एरिया 3 दिन भितर 13टी स्टेट गवर्नमेंट टीम को द्वारा पाखापाखि 20,000 चिकेन को सेपरेट करा जाइछि। एही कारणरू स्टेट गवर्नमेंट तरफ हेल्थ अथॉरिटीज मानन को डायरेक्शन दिया जाइछि कि अदर डिपार्टमेंट सह क्लोज कोऑर्डिनेशन रखिबाकू ताकि ओडिशा रे कोनोसी स्थान रे जदी बार्ड्स मानकर अनएक्सप्लेन्ड डेथ हेउछि देन इयरली बेसिस रे वार्निंग रिपोर्ट संग्रह करा जाई परिबो। खाली सेतिकी नुहे वाइल्ड लाइफ ऑफिशियल्स आम ओडिशार रिपोर्ट करिसंती कि पिपिली पाखापाखि अबलपुर गाँव रे पाखापाखि 50टी पक्षी मानकर डेथ हेछि अगस्त मास आरंभ समय रे। टाइम ऑफ इंडिया रही आर्टिकल देखि पारुथिबे ऑफिशियल्स साउंड एवियन फ्लू अलर्ट इन चिलिका आफ्टर बार्ड डेथ इन पुरी। वर्तमान जो अनएक्सप्लेन्ड बार्ड फ्लू केस देखिबाकू मिलुछि पिपिली आउ सत्यवादी एरिया रे तार रेस्पॉन्स रे पुरीर चीफ डिस्ट्रिक्ट मेडिकल ऑफिसर कहती कि बार्ड फ्लू वायरस इन्फेक्टेड बार्ड मानक पाखरु मनीष देह को स्प्रेड करिथांती किंतु भाइरस रो ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन बाबदरे सेमिति किछि पुख्ता प्रमाण मिली नहीं आज पर्यंत। एई अटेंडिंग सिचुएशन अनुसार आम ओडिशार डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विस रो एडवाइजरी भी आसीछि चिकेन कंज्यूम न करिया पई नेक्स्ट किछि दिन पर्यंत। आज पर्यंत बार्ड फ्लूर भैरिएंट सबू यथा H5N1, H5N6, H5N8, H7N9 इत्यादि इन्फेक्टेड बार्ड्स मानक ठारू ह्यूमन मानक व्यापीबार एविडेंस मिली। किंतु बार्ड्स फ्लूर आउ गोटे भैरिएंट अच्छी जोटा H5N2 कनसर्निंग जिनिस कौन मु कहूँ। रिसेंटली किछि मास पूर्वर गोटे न्यूज आर्टिकल पब्लिश होता एटा हेउछि से आर्टिकल फर्स्ट ह्यूमन डेथ फ्रॉम H5N2 बार्ड फ्लू व्हाई आर एक्सपर्ट कनसर्नड। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन रो 23 मई 2024 रो एई आउटलेट देखि पारुथिबे। मेक्सिको रो इंटरनेशनल हेल्थ रेगुलेशंस बा IHR नेशनल फोकल पॉइंट बा NFP रिपोर्ट करूछंती वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को गोटे लोकर मृत्यु सुनिश्चित बाबदरे जहार मृत्यु एवियन इन्फ्लुएंजा H5N2 इन्फेक्शन सकाशे होइथिला कौन ना मेक्सिको सिटी रे रहुथिबा जने लोक जहार बयस 59 वर्ष थिला तांकर देह हठात फीवर बा ज्वर शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ बा निश्वास फुलीजिबा डायरिया नोजिया एवं जनरल डिस्कम्फर्ट इत्यादि लक्षण डेभलप हैला। ठीक एहार गोटे सप्ताह परे एप्रिल 24 तारिख दिन तांको हॉस्पिटल को अणागला ट्रीटमेंट पाई आउ तांको हॉस्पिटल रे एडमिट करबाकू पड़ला। किंतु अनफॉर्चुनेटली सेही दिन तांकर डेथ हेगला स्वास्थ्य अवस्था अधिक बिगिड़ी जावा जोगु। डेथ परे तांकर लंग्स एवं रेस्पिरेटरी ट्रैक बा श्वासनली इत्यादि ऑटोप्सी करागला लैबोरेटरी एग्जामिनेशन पाई। सरप्राइजिंगली लैबोरेटरी रिपोर्ट रे एई कन्फर्मेशन आसिला कि सेही 59 वर्षर लोकटीर डेथ H5N2 अर्थात बार्ड फ्लूर गोटे वेरिएंट जोगु होईछि जोटा आज जाए केबे को मनुष्य को हेई नथिला। एबे कथा हला एई डेथ न्यूज को आसीबा एवं मैटर ऑफ कंसर्न बा चर्चार विषय हबार कारण कोन। कारणटी हेउछि डेथ हेइथिबा लोकटी हेउछि प्रथम लोक जे H5N2 सकाशे मृत्युवरण करिछि एवं तार सोर्स ऑफ इन्फेक्शन जणा पड़ी नाही। सबुठु इंपोर्टेंट फैक्टर हैला डेथ हेइथिबा लोकटीर कोनोसी पोल्ट्री फार्म को जिबा आसीबा किंबा सेठी काम करिबा इत्यादि नथिला। तेणु करी यह आंटीसिपेट करा जाई परिबनी कि सेही लोकटी H5N2 भाइरस द्वारा संक्रमित होइथिबो कोनोसी पोल्ट्री फार्म रो कांटेक्ट रे आसीबा द्वारा। एवियन इन्फ्लुएंजा जहाँ को आम बार्ड फ्लू बोली कहूँ तार आउ गोटे भेरिएंट जोटा वर्तमान व्यापुची बोली आम अनुमान करिया कथा H5N1। H5N1 बार्ड फ्लू सर्वप्रथमे 1961 मसीह साउथ आफ्रिका रे चिन्हट बा आइडेंटिफाइड होइथिला। 1997 मसीह H5N1 बार्ड फ्लूर आउटब्रेक देखा मिलता हांगकांग रे। बार्ड फ्लू को एवियन इन्फ्लुएंजा बोली कहा जाए। इन्फ्लुएंजा कहले आमे फ्लू बा थंडा ज्वर काश आदि लक्षण को बुझीबा। एवियन इन्फ्लुएंजा हेउची फ्लूर गोटे इन्फेक्शन
जोटा बार्ड्स एवं एनिमल मानक द्वारा स्प्रेड हुए। बेले बेले मनीष माने इन्फेक्टेड बार्ड्स एवं एनिमल ठारू ए इन्फ्लुएंजा द्वारा मध्य इन्फेक्टेड होता ये जो साधारण थंडा ज्वर सब मनीष मानक होता है ताठारू बार्ड फ्लू बेसी सीरियस एवं डेडली होता है। किंतु यही बार्ड फ्लू एक्सट्रीमली रेयर केस रे मनीषरू मनीष को स्प्रेड करिथाए बा व्यापी थाए एवं यह भेरी रेयरली कंटाजिनियस होता है। बार्ड फ्लूर बहुत सब टाइप अच्छी किंतु ए पर्यंत बार्ड फ्लूर दुईटी सब टाइप मोस्ट कमनली बा अति साधारण भाव में मनीषर मनीष ठार को व्यापे। से दुईटी है इन्फ्लुएंजा ए H5N1 आउ इन्फ्लुएंजा ए H7N9। यही सब भाइरस मानकर ना गुड़िक टिके अखाड़ुआ लगुथिबो किंतु सेमानकर एमिति नामकरण हबार कारण होउची सेमानक सरफेस रे थिबा प्रोटीन को बेस करिके एमानकर नामकरण करा हुए। फीवर, फटिग, कफ, मसल एक, सोर थ्रोट, नौसिया, वॉमिटिंग, डायरिया, रनी नोज, धई सई हेबा, आखि नाली पड़ी जिबा एही सब हेउची बार्ड फ्लूर लक्षण। स्टडी अनुसार बार्ड फ्लूर मोर्टालिटी रेट बा मृत्युहार होउची 50%। जदि आम कोविड-19 सहित बार्ड फ्लूर डेथ रेट को कंपेयर करवा ताले कोविड-19 डेथ रेट मात्र 2% थिला। बहुत लोक जो माने यही बार्ड फ्लूर इन्फेक्टेड हुअंती से माने सिवियरली इल बा अति असुस्थ हो पड़ती किंतु किछि लोकंक ठारे माइल्ड सिम्पटम आसी थाए। इवन किछि लोकंकर बिल्कुल सिम्पटम भी आसी न थाए। से जहाँ भी हो यही टॉपिक रे जदि पछरे किछि डेवलपमेंट होउची ताहले मु ता ऊपर वीडियो करबा को चेष्टा करिवि। वर्तमान पई दिस इज द एंड ऑफ दिस वीडियो। थैंक यू फॉर लिसनिंग।